Okay, student, good morning all of you. And yesterday we have done up to page number, I think, 6 we are starting with. Yes, children, so you have to revise up to this page, and I am today taking the topic diversity in the living world according to our NCERT. Okay, beta. So here he has introduced one term, biodiversity. Tell me, what do you mean by the term biodiversity, children? Yes, but biodiversity means number of living organisms present in the Yes, Chirag, want to tell the answer? Yes, but Chirag, speak up. When biodiversity means that on different grades or gradients of land, different species of animals and plants are present. So the biological world is very diverse and thus is referred to as biodiversity. Yes, but okay, simply biodiversity means the diversity among the living beings. Okay? So whenever you see in your surroundings, whenever you visit your surroundings or see whatever is present in your external environment, you will be very much amazed to see such a huge diversity that is found in the living world. Okay, we are not going to tell you that this is the accurate data. It is only the estimated one. Okay, on planet Earth, we are supposed to have 1.7 to 1.8 billion species. It may be of the plant or maybe of the animals. So we have to use here the term biodiversity for them. Means there is a vast diversity that is present between the living organisms. We have numerous species of plants, numerous species of animals. Or agar main plants ki bhi baat karti hu, theek hai bete? So plants may be, we have different type of plants. Theek hai? I'm not able to count how many species of algae I have, how many species of bryophytes are there, how many of pteridophytes, gymnosperms or angiosperms. Okay. Similarly, I'm not able to count the number of animals that are present on the earth. Okay, there are numerous species of insect, numerous species of flatworms, roundworms, okay, sponges, so many aquatic animals. So how I can solve my this problem? So here what the author said, it is not possible for us to remember such a huge number of species. Okay, when we visit different places, then what you see generally that people call these animals, these plant species by their local names. Okay, they use their local language to name these plant and animal species. And that are not familiar for us. Then how can we know that these people, they are talking about this species? So for this purpose, what we people think that there may be some unique type of names to these species. And that is used in every part of the world so that each and every person know that species by that common name. ठीक है, अगर हर एक जगह पे जाएंगे, अगर मैं इंडियन हूँ और मैं अफ्रीका चले जाती हूँ या अमेरिका चले जाती हूँ, तो वहां पे वो कहते हैं कि जो मैं वेजिटेबल यूज कर रही हूँ, ठीक है बेटे, उसको वहां पे एक पर्टिकुलर एक लोकल नेम से जाना जाता है. और इंडिया में हम पंजाबी जो है उसको किसी और नेम से जानते थे. पर वो कहते हैं कि इस तरह से अगर हर एक जगह पे वेरिएशंस हैं इन द लोकल नेम ऑफ द स्पीशीज, एंड इट इज नॉट पॉसिबल फॉर अस टू मेमोराइज दिस स्पीशीज. तो उसके लिए साइंटिस्ट जो उन्होंने क्या डिसाइड किया, उन्होंने ये डिसाइड किया कि देयर शुड बी सम स्पेसिफिक नेम्स, कुछ स्पेसिफिक नेम्स होने चाहिए, जिससे कि हम इसीलिए स्पीशीज जो है उनके नेम्स जो है उनको आइडेंटिफाई कर सके, हमें पता लग जाए कि अगर हम ये नेम ले रहे हैं then this name is connected with this species. So for this purpose they have introduced the concept of nomenclature. Okay, but if you have to define nomenclature, then nomenclature means a process or a system of giving names to the species. ठीक है, हमने अब किसी species जो उसको name देना है, हमने बताना है कि so and so species इज अ प्लांट स्पीशीज और ये वाली स्पीशीज जो है वो एनिमल की है, या फिर मैं कहती हूँ कि एनिमल में भी ये स्पीशीज इंसेक्ट की है. ये फाइलम अर्थ्रोपोडा को बिलोंग करता है, ठीक है, ये जो है क्लास ममेलिया को बिलोंग करती है, ये क्लास रेप्टीलिया को बिलोंग करती है, ये जो है पाइसिस के मेंबर है, ठीक है बेटे,
तो ये सारे नेम जो है मैंने किस बेसिस पे रखे हैं, तो कहते हैं कि व्हेनेवर वी हैव टू गिव अ स्पेसिफिक नेम टू अ स्पीशीज बाय दैट नेम दैट पर्टिकुलर स्पीशीज इट इज आइडेंटिफाइड इन द होल रीजंस ऑफ द वर्ल्ड देन वन थिंग आई मस्ट हैव टू बी कंसीडर दैट फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव टू आइडेंटिफाई द स्पीशीज. ठीक है, सबसे पहले मुझे जो है किसी भी स्पीशीज का नाम देने से पहले मुझे क्या, मेरे लिए क्या जरूरी है, उस स्पीशीज को आइडेंटिफाई करना जरूरी है. ठीक है बेटे, आप किसी भी चीज की अगर मैंने पहचान करनी है, आई हैव टू आइडेंटिफाई अ पर्टिकुलर स्पीशीज, दिस मींस आई हैव टू डन दैट आइडेंटिफिकेशन ऑन द बेसिस ऑफ सर्टेन कैरेक्टर्स दैट आई एम एबल टू सी इन दैट स्पीशीज. ठीक है, जैसे मैं कहती हूँ कि पर्टिकुलर स्पीशी बिलोंग टू फाइलम आर्थ्रोपोडा, then all of you have studied the characters of phylum arthropoda that jointed appendages are there, exoskeleton is made up of chitin, wings are there. ठीक है बेटे, तो अगर मैं कहती हूँ कि ये species arthropoda की है तो इसका मतलब मेरे mind में फटाफट ये characters आ जाएंगे कि भाई jointed legs होंगी animal की. ठीक है, exoskeleton किससे बना हुआ है, chitin से बना हुआ है, wings भी present है. ठीक है, जब requirement है तो particular जो insect है वो क्या करता है, विंग्स यूज करता है. ठीक है, और मैं कहूंगी कि उसमें क्या है, एक फ्लूइड फिल्ड कैविटी प्रेजेंट है सेंटर में. ठीक है, और वहीं पे उसका बॉडी फ्लूइड जो है वो प्रेजेंट है. तो सच टाइप ऑफ कैरेक्टर्स इज ऑल ऑफ अ सडन इट कम्स इन माय माइंड, सो ऑन द बेसिस ऑफ दैट आई एम एबल टू आइडेंटिफाई द स्पीशीज. तो व्हाट इज आइडेंटिफिकेशन, एक्चुअली इट इज गिवन इन योर बुक दैट आइडेंटिफिकेशन इज टू करेक्टली डिस्क्राइब एन ऑर्गेनिज्म. ठीक है बेटे, किसी भी ऑर्गेनिज्म जो है उसको करेक्टली डिस्क्राइब करना ऑन द बेसिस ऑफ सर्टेन कैरेक्टर्स दैट कम्स इन योर माइंड, दिस प्रोसेस इज नोन एज आइडेंटिफिकेशन. एंड व्हेन यू आर बिकम सक्सेसफुल इन आइडेंटिफाइंग द स्पीशीज देन व्हाट टास्क लेटर यू हैव टू परफॉर्म नाउ दैट यू हैव टू गिव नेम टू दैट स्पीशीज. So here we have introduced the term nomenclature. It simply means giving name to the species. और अभी मैंने आपको बताया कि साइंटिस्ट ने ये डिसाइड किया है कि हर एक स्पीशीज जो है उनके इस तरह से नाम रखे जाएंगे कि जब पूरे वर्ल्ड के अंदर हम उस स्पीशीज के बारे में जानना चाहते हैं तो हम जो नाम उसका लेंगे ना, वो इंडिया के अंदर भी उसका वही नेम होगा, अमेरिका में वही नेम होगा और अदर कंट्रीज में भी उसे उसी नेम से जाना जाएगा. ठीक है, तो फॉर दिस पर्पज the scientists they have established certain procedures, certain organizations and that are concerned by with giving name to different species. okay bete, to usme usne ye bataya ki different biologists jo hain unhone alag alag organizations banayi aur agar humne plants ko name dene hai to uske liye hamare paas organization hai and that is known as ICBN, international code of botanical nomenclature. So this organization is related with giving name to the different plant species on the basis of certain observable characters when we see that species. And if we have to give names to the animal species, so for this purpose we have some another organization along with this ICBN, and that is known as ICZN, that is International Code of Zoological Nomenclature. ठीक है बेटे, तो एनिमल टैक्सोनॉमिस्ट जो है वो ICZN की हेल्प लेते हैं नेमिंग करने के लिए किसी भी एनिमल स्पीशीज को, और अगर प्लांट स्पीशीज की नेमिंग करनी है तो उसके लिए हमारे पास ऑर्गेनाइजेशन जो है वो ICBN है, दैट इज इंटरनेशनल कोड ऑफ बोटानिकल नॉमनक्लेचर. ओके बेटे, तो इसमें वो कहते हैं कि जो भी हमने नेम देने हैं ना स्पीशीज को, दीज आर द साइंटिफिक नेम बिकॉज दीज नेम्स आर एप्लीकेबल थ्रू आउट द वर्ल्ड इन एनी ऑफ द कंट्री, एनी ऑफ द रीजन, एनी ऑफ द स्टेट. Okay students, so for this purpose, because these are the scientific names, so here the scientists they consider certain technical characters that are found in these species. Okay, but as a numerous scientists they made attempts for giving name to different species. So first of all this attempt was done by a scientist and his name was Carolus Linnaeus. Okay student, and Carolus Linnaeus has given us a system of you can say nomenclature, and that system is known as binomial nomenclature. You have also studied a little bit about this nomenclature in class 9 too in chapter diversity. Okay but so binomial nomenclature, as the name itself indicate, okay, binomial nomenclature means
that if we want to give name to a particular species, then the name of that species, it consists of two words. ठीक है, दो शब्दों से मिलकर बना हुआ होगा किसी भी स्पीशीज का नेम, टू वर्ड से मिलकर बना हुआ होगा. तो उसने क्या बोला है कि फर्स्ट कंपोनेंट हमेशा बाइनोमियल नोमेनक्लेचर में किसको डेजिग्नेट करेगा, तो फर्स्ट कंपोनेंट इन द बाइनोमियल नोमेनक्लेचर इट ऑलवेज रेफर टू द जेनेरिक नेम, मीन्स इट इज द नेम ऑफ द जीनस टू विच दैट पर्टिकुलर स्पीशीज बिलोंग. ओके बेटे, एंड द सेकेंड कंपोनेंट ऑफ That name, it actually refers to the species. Okay? तो कहते हैं कि किसी भी particular species जो है ना, उसका नाम जो है वो दो शब्दों से मिलके बना हुआ है. First name जो है वो हमेशा किसको designate करता है, generic name को, और दूसरा जो है वो हमेशा किसको designate करता है, species के name को designate करता है. You can say first is generic name, second is specific epithet. तो अगर मैं कहती हूँ कि we are the species of human beings, so human beings जो है उसका हम scientific name जानते हैं, we know the name of the human beings, it is homo sapiens. okay बेटे, तो homo here designates the name of the genus and sapiens here designate the name of the species. ठीक है, तो कई बार हम उसके साथ जो है scientist का भी name attach कर देते हैं, हम कहते हैं homo sapiens linus, this means this name was first given by the scientist linus. So here are some rules that are devised by the scientists that how we have to give the scientific name to the species. Okay, but so yahan pe humne jo hai kuch important terms likhi hui hai. I will discuss these terms later on. First of all, I want to tell you in detail about the binomial nomenclature. So as I have already discussed that this binomial nomenclature, it is actually the system of giving names in the form of two words, and first word it always designate the genus. Okay, and another thing is the second word, and the second word is related with the species. So always remember, species is at the lowest rank and genus is a rank that is slightly above the species. Okay, if you have to define species, agar humne species ko define karna ho, then what do you mean by the term species bete? Can any one of you define species? Yes, children. Group of similar organisms. Yes. अगर थोड़ा सा और अच्छे से definition बनाए, तो you can say that species are group of similar kind of organisms which have the ability to interbreed among themselves and to produce a fertile offspring. ठीक है बेटे, species ऐसे group of organisms होते हैं जो कि दिखने में एक जैसे हैं, जो फंडामेंटल करेक्टर्स जो हैं वो रखते हैं, और उनके अंदर एबिलिटी है कि वो आपस में इंटरब्रीड कर सकते हैं, और इंटरब्रीड करके वो फर्टाइल ऑफस्प्रिंग जो है उसको प्रोड्यूस कर सकते हैं. तो मैंने आपको ये बताया कि इन द प्रोसेस ऑफ क्लासिफिकेशन, एज यू नो दैट फॉर नॉमेनक्लेचर फर्स्ट वी हैव टू आइडेंटिफाई द स्पीशीज ऑन द बेसिस ऑफ सर्टेन ऑब्जर्वल करेक्टर्स, एंड व्हेन वी गिव नेम टू दैट पर्टिकुलर स्पीशीज आफ्टर आइडेंटिफाइंग इट. ओके बेटे, then on the basis of giving names, ठीक है, जैसे हमने उनको नाम दिए हैं तो उसके बेसिस पे हम क्या कर सकते हैं, स्पीशीज जो है कौन स्पीशीज जो है उसको हम क्या कर सकते हैं बेटे, क्लासीफाई कर सकते हैं. सो व्हेनेवर वी हैव टू क्लासीफाई द स्पीशीज, ठीक है, तो वी हैव टू क्लासीफाई द स्पीशीज ऑन द बेसिस ऑफ द रैंक दैट इज प्रोवाइडेड टू देम. ठीक, तो कहते हैं कि क्लासिफिकेशन जो है एक बहुत ही लेंथी प्रोसेस है, लाइट ऑन करो, और उसमें जो है सबसे लोएस्ट रैंक जो है दैट इज गिवन टू द स्पीशीज. ओके बेटे, स्पीशीज से ऊपर का जो रैंक है वो किसको दिया गया है, जीनस को दिया गया. ओके स्टूडेंट्स, तो हियर इन बाइनोमियल नोमेनक्लेचर सम थिंग्स यू हैव टू रिमेंबर दैट द सिस्टम वाज इंट्रोड्यूस्ड बाय द साइंटिस्ट कैरोलस लाइनस, एंड व्हाट द साइंटिस्ट दैट द नेम ऑफ ए पर्टिकुलर स्पीशीज इट कंसिस्ट ऑफ टू कंपोनेंट्स, वन इज द जेनेरिक कंपोनेंट और जेनेरिक नेम, एंड अदर वन इज द स्पीशीज नेम. ओके स्टूडेंट, तो उसके बाद देखिए, आई एम ऑन पेज नंबर 7, एंड हियर सम ऑफ द पॉइंट्स आर डिस्कस्ड हियर बेटे, एंड दैट इज रिगार्डिंग द रूल्स ऑफ नोमेनक्लेचर. सो व्हेनेवर यू आर यू वांट टू गिव नेम टू अ पर्टिकुलर स्पीशीज, so for this purpose you have to follow certain rules, and these rules they comes under the universal rules of nomenclature.
सो व्हाट इज द फर्स्ट यूनिवर्सल रूल ऑफ नॉमेनक्लेचर? तो उसमें उसमें सबसे पहले आपको बोलता है कि जब भी हमने किसी स्पीशीज को नेम देने हैं, सो दीज नेम्स और बायोलॉजिकल नेम्स दे आर जनरली रिटन इन लैटिन लैंग्वेज. ठीक है, हमेशा बायोलॉजिकल नेम्स जो है वो लैटिन लैंग्वेज में लिखे जाते हैं या फिर ग्रीक जो है इटैलिक लैंग्वेज में लिखे जाते हैं, बिकॉज ये माना जाता है कि जो साइंस से रिलेटेड रिसर्च है ना वो लैटिन और इटैलिक्स में पहले हुई है. ओके, सो उसके बाद उनका जो ऑरिजन है साइंटिफिक नेम्स का वो लैटिन जो वर्ड्स हैं उनसे हुआ है, इसलिए हम उनको जो है लैटिन लैंग्वेज में लिखते हैं. सेकेंड थिंग इज द फर्स्ट वर्ड इन अ बायोलॉजिकल नेम. जब भी आपने किसी स्पीशीज को बायोलॉजिकल नेम देना है तो फर्स्ट वर्ड जो आप उसके अंदर यूज करेंगे वो वर्ड जो है वो हमेशा किसको रिप्रेजेंट करेगा, जीनस को. तो अगर मैंने डिफाइन करना हो व्हाट डू यू मीन बाय जीनस, तो जीनस इज अ ग्रुप ऑफ रिलेटेड स्पीशीज, मिलती जुलती स्पीशीज का जो ग्रुप है उसको हम क्या कहते हैं, जीनस कहते हैं. ओके बेटे, तो हमेशा इन अ बायोलॉजिकल नेम द फर्स्ट कंपोनेंट ऑफ दैट बायोलॉजिकल नेम रिप्रेजेंट द जीनस एंड द सेकेंड कंपोनेंट इट ऑलवेज रिप्रेजेंट द स्पीशीज. So, उसके बाद वो कहते हैं कि when both the words in a biological name they are written by your hand, then you have to separately underline each word. ठीक है? और अगर आप जो है दोनों ही नाम जो है अपने हाथ से लिख रहे हो तो फिर दोनों नाम को आपने अंडरलाइन करना है. और एक चीज तो आप और ध्यान रखेंगे, द फर्स्ट नेम डिनोटिंग द जीनस स्टार्ट्स विद द कैपिटल लेटर. ठीक है, जैसे मैं कहती हूँ कि द टेक्निकल नेम ऑफ द ह्यूमन बींग्स इज होमो सैपियंस. So whenever I have to write homo, then I must remember that the first letter of homo h is always, हमेशा कैसा letter होगा, capital letter होगा. Okay बेटे, उसी तरह से अगर मैंने species का name यहाँ पे sapiens लिखा है तो sapiens में जो first मेरा letter है s letter जो है वो small letter होगा. Okay, तो इस तरह से we have given biological name to so many species. So उसमें से अगर मैं एक common name आपको बताऊँ, तो अगर मैंगो की हम बात करते हैं तो वी हैव टू गिव द साइंटिफिक नेम फॉर मैंगो, देन ऑल ऑफ यू नो दैट द साइंटिफिक नेम ऑफ मैंगो इज मैंगीफेरा इंडिका. ठीक है बेटे, तो यहाँ पे देखो मैंगीफेरा इंडिका में मैंगीफेरा जो है यहाँ पे जीनस को डेजिग्नेट कर रहा है और इंडिका यहाँ पे स्पीशीज को डेजिग्नेट कर रहा है. तो इससे हमें ये पता लगता है कि आई फॉर इंडिया एंड आई फॉर इंडिका, दिस मीन्स इंडिया जो है उसी में किसका ओरिजिन हुआ है, मैंगोस का ओरिजिन हुआ है, यानी मैंगो जो है वो इंडिया का नेटिव फ्रूट है. ओके, और यहाँ से वो वर्ल्ड के अलग अलग रीजन्स में गया है. तो कई बार वो कहते हैं कि समटाइम्स व्हेन यू सी द साइंटिफिक नेम ऑफ सम ऑफ द स्पीशीज एंड यू व्हाट यू सी दैट अलोंग विद दिस मैंगीफेरा इंडिका समटाइम लाइनस इज ऑल्सो एडेड. This means this name was first suggested by the scientist Linus. Not always Linus, some of the other scientists, if he has given that name, then the name of the scientist is also joined later as a suffix. Okay, bete? Ab thoda sa aage badhte hain. So I'm on page number 7 and here I have going to tell you the definition of a classification. So you know that if you identify the species on the basis of certain observable characters, you also give name to the species. Then another very important thing is that on the basis of name, ठीक है, अगर आपने किसी species को कोई नाम दिया है, अगर मैं dog बोलती हूँ, अगर मैं cat बोलती हूँ, या फिर मैं कोई भी particular species का name लेती हूँ, ठीक है बेटे, तो all of a sudden मेरे mind में उस species से related characters आ जाते हैं. अगर मैं dog का name ले रही हूँ तो मेरे mind में dog के ही character आएंगे. ऐसा नहीं है कि मैंने dog बोला और मुझे cat दिखने लगी, ऐसा नहीं होता. ठीक है, उसी तरह से अगर मैं ह्यूमन बींग्स की बात कर रही हूँ तो ह्यूमन बींग्स के करेक्टर मुझे सामने मेरे माइंड में आने लग जाएंगे, मंकीज के नहीं आने लग जाएंगे. तो अगर वो कहते हैं कि नॉमेनक्लेचर जो है उससे हमें नेमिंग का पता लगता है, तो व्हेनेवर वी डन दिस नॉमेनक्लेचर देन अदर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग टू मेमोराइज द स्पीशीज इज टू डन द टास्क ऑफ क्लासिफिकेशन, बिकॉज वी आर नॉट एबल टू लर्न द नेम ऑफ ईच एंड एवरी स्पीशीज अनलेस वी आर नॉट गोइंग टू क्लासिफाई दैट स्पीशीज. So what is this classification? This classification is actually the process by which anything is grouped into convenient categories. Okay, but based on some easily observable characters on them. ठीक है, classification एक ऐसा process है जिसमें हम कोई भी जो हमारे पास organism है उसको हम convenient categories के अंदर
जो है क्लासिफाई करते हैं, और ये क्लासिफिकेशन हम किसके बेसिस पे करते हैं, उनमें प्रेजेंट कुछ ऑब्जर्वेबल करेक्टर्स के बेसिस पे करते हैं, ठीक है। तो अगर हम कहते हैं, अगर मैं ये कहती हूँ कि वी ऑल आर मैमल्स, तो टेल मी कि कौन से करेक्टर मैमल्स के मेरे माइंड में आएंगे स्टूडेंट्स? यस चिल्ड्रन, व्हाट आर द करेक्टरिस्टिक्स टू देयर यंग वंस? यस, दे गिव बर्थ टू योर यंग वंस, प्रेजेंस ऑफ हेयर ऑन द स्किन, ओके बेटी, प्रेजेंस ऑफ मेमोरी ग्लैंड्स, ठीक है, स्वेट ग्लैंड्स, ऑल ऑफ दीज आर द करेक्टर्स ऑफ मैमल्स। So what is classification? Classification is only the process of classifying the organisms into convenient categories so that we can easily identify them, we can also remember their names, okay? And इसके अलावा वो कहते हैं कि classification जो है वो कुछ unique characters के basis पे किया जाता है। अगर मैं बोलती हूँ कि so and so species belong to the class ABs, this means here I am talking about birds. अगर मैं बर्ड्स की बात कर रही हूँ तो इसका मतलब मेरे माइंड में फटाफट आ जाएंगे कि भाई वो बाइलेम्ड ऑर्गेनिजम्स होती हैं, उनके फेदर्स जो हैं वो विंग्स में डेवलप हो गए हैं, उनकी बोन्स हॉलो होती हैं, एंड उनके फ्लाइट मसल्स काफी पावरफुल होती हैं, ठीक है। तो ये सारे करेक्टर्स किसके हैं? बर्ड्स के हैं, एवीज के हैं। तो क्लासिफिकेशन जो है ना, वो हमारा जो टास्क है स्पीशीज को मेमोराइज करने का, उसको क्या कर देते हैं? ईजी कर देते हैं, ओके बेटे। तो उसके बेसिस पे कहते हैं कि हम हर एक ग्रुप जो है उसके मेंबर्स जो उनको मेमोराइज कर सकते हैं। अगर हम प्लांट्स की बात करते हैं तो देयर आर सर्टेन करेक्टर्स दैट कम्स इन अवर माइंड रिलेटेड विद प्लांट्स, ठीक है। तो जब भी मैं प्लांट की बात बोलूंगी तो एकदम से मेरे माइंड में आ जाएगा कि कुछ ऐसे लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं विच आर ग्रीन इन कलर, दे आर एबल टू सिंथेसाइज देयर फूड, दिस मींस दे आर ऑटोट्रॉफिक इन नेचर, ओके, दे आर समवेयर स्टेशनरी एट अ पर्टिकुलर प्लेस, and there are certain adaptive features found in them, presence of stomata to prevent the loss of water, okay, aur is tarah se kafi sare character plant ke mere mind mein aate hain. Agar main animals ki baat karti hu to ek character fatafat mere mind mein aa jata hai, that animals are heterotrophic in nature, they are dependent on some other living organisms for obtaining their food, okay bete, so unke andar nutrition ke mode bhi alag alag ho sakte hain. So all of these characters, on the basis of these observable characters, we generally do the classification, okay बेटे। तो कहते हैं कि taxonomic जो system है, what is taxonomy? Taxonomy is the branch of science that deals with the classification of the organisms, ठीक है। तो taxonomy biologically biology जो है उसकी कैसे branch है जिसके basis पे हम organisms जो हमको classify करते हैं, ठीक है, by taking into account certain observable characters that are present in them. So, कहते हैं कि अगर क्लासिफिकेशन जो है उसके पूरे प्रोसेस को हम देखें तो उसमें हमने क्या किया, ऑर्गेनिज्म को कन्वीनियंट कैटेगरीज जो है उनमें रखा है, तो हर एक कैटेगरी के अंदर प्रेजेंट जो ऑर्गेनिज्म है ना वो एक रैंक को बेटे रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। एंड दैट रैंक विच आई हैव गिवन टू दैट पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म इन द स्कीम ऑफ क्लासिफिकेशन, इट इज एक्चुअली नोन एज अ टैक्सा। तो अगर मैंने टैक्सा या टैक्सॉन को डिफाइन करने हैं, देन आई कैन से दैट टैक्सॉन इज अ रैंक और अ यूनिट इन द सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, ठीक है। तो कहते हैं कि क्लासिफिकेशन जो है उसके अंदर जो है काफी सारी कैटेगरीज हैं। तो अगर आपको थोड़ा सा याद हो तो सबसे हाईएस्ट रैंक जो है वो सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन में वी हैव गिवन टू द किंगडम, ठीक है। सबसे हायर रैंक जो है वो हमने किंगडम को दिया, किंगडम जो है उसके बाद जो हमारा सेकंड रैंक है, ठीक है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में मैं बात कर रही हूँ। तो किंगडम से नीचे हमारे पास क्या आ जाता है, एनिमल्स के केस में फाइलम, एंड प्लांट्स जो है उनके केस में हमारे पास क्या आ जाता है, डिवीजन, ओके बेटे। सी दिस, हाईएस्ट रैंक इज ऑफ किंगडम, देन वी हैव फाइलम फॉर एनिमल्स एंड डिवीजन फॉर प्लांट्स, देन नेक्स्ट टू द फाइलम द लोएस्ट रैंक इज क्लास, the next to the class the lowest rank is order, and order se niche wala lowest rank family hoti hai, and family se niche genus hota hai, sabse lowest rank jo hai humne taxonomical classification mein kisko diya hai, species ko diya hai, okay bete। ab one very important thing that you have to be taken into your mind, and that is at the lowest rank in the taxonomical hierarchy the rank is given to the species only, and the highest rank is given to the kingdom. एक चीज याद रखिएगा कि कोई भी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म जब सबसे लोएस्ट रैंक में होता है ना, तो उसके अंदर सबसे ज्यादा सिमिलर करेक्टर होते हैं,
ओके बेटे, जैसे जैसे हम लोएस्ट से हाईएस्ट रैंक की तरफ बढ़ेंगे तो पर्टिकुलर लिविंग ऑर्गेनिजम्स में जो सिमिलर करेक्टर्स हैं वो कम होते जाएंगे. फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, इफ यू आर टेकिंग द एग्जाम्पल ऑफ आर सेल्फ, अगर मैं अपना ही एग्जाम्पल लेती हूँ तो अगर मैं अपने आप को रिलेट करती हूँ विद माई रियल ब्रदर, दिस मीन्स वी बोथ ब्रदर एंड सिस्टर आर शेयरिंग मोर सिमिलर करेक्टर्स. तो ये हम दोनों जो हैं वो एक ही स्पीशीज का पार्ट है, ठीक है, वेरी मच सिमिलर. और अगर वो कहते हैं कि हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे मैं अपने आप को अपने ब्रदर, रियल ब्रदर से नहीं कंपेयर कर रही हूँ, मैं अपने आप को जो है अपने कजन से कंपेयर कर रही हूँ, ठीक है बेटे. तो कजन के साथ भी मैं करेक्टर्स जो है शेयर करती हूँ, पर उतने क्लोज करेक्टर नहीं है मेरे जितने मेरे अपने रियल ब्रदर के हैं, क्योंकि हम एक ही फैमिली के मेम्बर है, ठीक है, कजन की अपनी फैमिली है, ठीक बेटे. तो उसी तरीके से थोड़ा सा और दूर चले जाएं तो फिर वो किसके अंदर आ जाएगा, फैमिली में, और फैमिली जो है वो उससे और कम करेक्टर शेयर करेगी, ऑर्डर जो है उसमें सिमिलर करेक्टर्स और कम होते जाएंगे. तो व्हेनेवर यू प्रोसीड फ्रॉम द लोएस्ट रैंक टुवर्ड्स द हाईएस्ट रैंक, व्हाट यू सी द सिमिलर करेक्टर्स दे कीप ऑन डिक्रीजिंग एंड द डिसिमिलैरिटीज दे इंक्रीजिंग. So whenever you reach at the highest rank in the taxonomic hierarchy, that is kingdom, this means few characters are similar only. Okay, bete? So agar hum kehte hain ki we have two kingdom, one is kingdom Planty and another is kingdom Animalia. ठीक है? तो इसका मतलब ऐसे तो नहीं मैं कह सकती ना कि सारे के सारे जो plants earth के ऊपर present है वो सारे एक जैसे हैं, बिल्कुल भी नहीं है. Algae's के different characters हैं, bryophytes के different हैं, pteridophytes के different हैं. ओके बेटे, एंजियोस्पर्म्स, जिम्नोस्पर्म्स, दे आल्सो हैव डिफरेंट टाइप ऑफ करेक्टर्स. उसी तरह से इफ आई एम टॉकिंग अबाउट एनिमल्स, आई कैन नॉट से दैट ऑल द एनिमल्स दे हैव सिमिलर टाइप ऑफ करेक्टर्स. सम ऑफ द एनिमल्स दे आर लिविंग इन एक्वेटिक एनवायरमेंट, ठीक है, अगर मैं एक्वेटिक भी कहती हूँ तो आई एम कंसर्न्ड हियर विद द फ्रेश वाटर एनिमल्स और द मैरीन एनिमल्स. तो मैरीन एनिमल्स जो हैं और फ्रेश वाटर जो हैं उनमें भी बहुत ज्यादा वेरिएशंस हैं, तो मैं बिल्कुल भी नहीं कह सकती कि सारे एनिमल एक जैसे होते हैं, ठीक है. टेरेस्ट्रियल एनिमल्स बिल्कुल अलग हैं, टेरेस्ट्रियल एनिमल्स में भी इतनी सारी स्पीशीज है. कौन सी स्पीशीज की बात कर रही हूँ मैं यहाँ पर? ओके बेटे, इसका मतलब जितना बड़ा रैंक है हायरार्की के अंदर उतने ही उसमें सिमिलर करेक्टर्स कम है और डिसिमिलैरिटीज क्या है, ज्यादा है. तो मैंने यहाँ पे एक न्यू टर्म इंट्रोड्यूस की है, दैट इज टैक्सॉन. तो व्हेनेवर you classify a particular organism on the basis of certain important observable characters into convenient categories, then each category represent, ठीक है, हर एक category जो है उसको अलग अलग नाम दिया गया है कि कौन से level पे है. जैसे सबसे lowest level पे जो category है उसको हमने यहाँ पे क्या बोला है, species बोला है. उसके ऊपर genus है, genus के ऊपर family है, family से ऊपर order है, class, phylum, and then we have kingdom. तो कहते हैं कि स्पीशीज जो है वो भी तरह तरह की है. मैं कह सकती हूँ कि ये स्पीशीज डॉग की है, वो कैट की है, ये रैट्स की है, ठीक है, वो काउस की है, वो फेलोस की है, वो ह्यूमंस की है. तो हर एक स्पीशीज जो है यहाँ पर एक यूनिट को रिप्रेजेंट करती है, एक रैंक को रिप्रेजेंट करती है. तो हर एक कैटेगरी में वो रैंक जो है ना उसको टैक्सॉन बोला गया. तो अगर मैं यहाँ डॉग बोलती हूँ तो डॉग एक टैक्सॉन है, ठीक है बेटे. अगर मैं वीट प्लांट की बात करती हूँ तो वीट भी एक टैक्सॉन है. अगर मैं ह्यूमन की बात करती हूँ तो वो भी एक टैक्सॉन है, पर वो टैक्सॉन यहाँ पे स्पीशीज के लेवल पे है. उसी तरह से अगर मैं जीनस में चली जाऊंगी तो जीनस जो है वो स्पीशीज, मिलती जुलती स्पीशीज का ग्रुप है. इट इज अ ग्रुप ऑफ इंटर रिलेटेड स्पीशीज. इंटर रिलेटेड स्पीशीज बोला है मैंने, एक ही तरह की स्पीशीज नहीं बोला, मिलती जुलती स्पीशीज का ग्रुप है. ओके, तो स्पीशीज उसमें कई तरह की स्पीशीज हो सकती है. ओके बेटे, तो उसी तरह से वो कहते हैं कि जीनस इज इटसेल्फ अ कैटेगरी, और उसके अंदर भी अगर अलग अलग स्पीशीज भी हैं तो हर एक स्पीशीज जो है यहाँ पे किसको रिप्रेजेंट करती है, टैक्सॉन को रिप्रेजेंट करी है. तो टैक्सॉन जो है ना वो स्पीशीज के लेवल पे भी होता है, जीनस के लेवल पे भी, फैमिली, ऑर्डर, क्लास, फाइलम, किंगडम, हर एक लेवल पे जो यूनिट है क्लासिफिकेशन की, जो रैंक है उसको यहाँ पे टैक्सॉन बोला गया. ओके, तो हियर यू आर वेरी मच क्लियर अबाउट दिस टैक्सोनॉमिक हायरार्की, यू आर ऑल्सो फेमिलियर विद द टर्म क्लासिफिकेशन. ओके बेटे, आई एम ऑन पेज नंबर 8 और उससे ऊपर एक पैराग्राफ दिया हुआ है और उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट बात की गई है. व्हाट इज टैक्सोनॉमी? टैक्सोनॉमी इज द ब्रांच ऑफ बायोलॉजी दैट डील्स विद द प्रोसेस ऑफ क्लासिफिकेशन.
Okay, so whenever we have to classify the organism, we must have to consider the external features of the organism along with the internal features too. ठीक है, हम सिर्फ पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म के मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स को ही कंसीडर नहीं करते, उसको क्लासिफाई करने के लिए हम क्या करते हैं, उसके एनाटॉमिकल फीचर्स भी लेते हैं. ओके बेटे, एनाटॉमी का मतलब होता है इंटरनल स्ट्रक्चर. तो कहते हैं कि अगर मैं एनाटॉमिकल फीचर्स की बात कर रही हूँ, दिस मीन्स वी ऑल्सो हैव टू कंसीडर द स्ट्रक्चर ऑफ द सेल. हमें ये भी पता होना चाहिए कि पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म कैसा सेल टाइप रखते हैं, क्या वो प्रोक्रियोटिक ऑर्गेनिजम्स है, क्या वो यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स है. ओके बेटे, वी ऑल्सो हैव टू फोकस ऑन द डेवलपमेंट प्रोसेस टू. हमें ये भी पता होना चाहिए कि उसका डेवलपमेंट किस तरीके से हुआ है. ठीक है, वी ऑल्सो हैव टू नो द इकोलॉजिकल इंफॉर्मेशन अबाउट दैट ऑर्गेनिज्म. ठीक है, वॉट काइंड ऑफ रिलेशनशिप दैट ऑर्गेनिज्म हैव विद इट्स हैबिटेट और द एनवायरमेंट इन विच दैट ऑर्गेनिज्म इज लिविंग, दैट वी ऑल्सो हैव टू कंसिडर हेयर. So, इसलिए वो कहते हैं कि क्लासिफिकेशन जो है इट इज अ लेंथी प्रोसेस एंड वी हैव टू फॉलो द मॉर्फोलॉजिकल एज वेल एज द इंटरनल फीचर्स और द एनाटॉमिकल फीचर्स टू. ओके स्टूडेंट्स, अनदर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग हियर इज दैट ह्यूमन बीइंग्स, यू नो दैट ह्यूमन बीइंग्स आर द क्यूरियस टाइप ऑफ ऑर्गेनिजम्स. ठीक है, दे हैव अ हाई लेवल ऑफ क्यूरोसिटी, सो दे आर वेरी मच curious to know everything about the species that are present on planet earth along with them. ठीक है, तो human mind जो है ना वो हमेशा सोचता रहता है, वो हर एक species के बारे में detail में जानना चाहता है जिनके साथ वो earth में रह रहा है. तो कहते हैं कि here we are going to introduce one very special branch of biology and that is known as systematics. What is systematics? So systematic here is a Latin word. And here systema means the systematic arrangement of the organisms. ठीक है, तो कहते हैं कि human beings जो है वो हमेशा interested होते हैं organisms जो है उनके systematic arrangement में, ये particular organism जो है उसका origin कैसे हुआ, कहाँ से हुआ, कहाँ से start हुआ है. ठीक है, सबसे पहले अगर algae थी तो algae कैसे bryophytes में develop हुई, bryophytes से कैसे टेरिडोफाइट्स बने हैं, टेरिडोफाइट से कैसे जिम्नो बने हैं, जिम्नो से कैसे एंजियोस्पर्म्स बने हैं. तो ह्यूमंस जो है वो पूरा का पूरा एवोल्यूशनरी प्रोसेस जो है उसको जानना चाहते हैं. ठीक है, तो इसीलिए वो कहता है कि व्हेनेवर वी हैव टू क्लासिफाई द स्पीशीज दे मस्ट हैव टू आइडेंटिफाई सिग्नल चलिए दे मस्ट हैव टू आइडेंटिफाई एज वेल एज. ठीक है बेटे, अगर उन्होंने जो है किसी भी स्पीशीज को क्लासिफाई करना है तो उन्होंने उसके लिए सबसे पहले आइडेंटिफिकेशन तो किया ही है और उसके बाद उसकी नेमिंग भी कर ली. अब क्लासिफिकेशन की जब टर्न आई है तो दे कैन नॉट डू द क्लासिफिकेशन ऑन सम रफ मीन्स ओनली, दे वांट टू गो इनटू द डिटेल अबाउट दैट पर्टिकुलर ऑर्गेनिजम्स. तो दे नॉट ओनली फोकस ऑन द मॉर्फोलॉजिकल फीचर बट दे ऑल्सो टेक इनटू कंसिडरेशन द वेरियस टाइप ऑफ एनाटॉमिकल फीचर्स दैट आर रिलेटेड.